हेल्थ न्यूज के एक फ्रेश एपिसोड में आप सभी लोगों को स्वागत। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो। दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए बेसिक टेक फंडा चैनल को और घंटी को दबाना मत भूलना लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। पहली जो न्यूज आ रहे हैं, पहली बार एक जाना गई है HIV का जो वायरस होता है वो पहले माना जाता था जो ह्यूमन का पूरा इम्यूनिटी सिस्टम को नष्ट कर देता था। बट अभी जो रिसर्च हुआ, जो डिस्कवर हुआ है, उस रिसर्च के दौरान जो HIV वायरस है वो ह्यूमन बॉडी का इम्यूनिटी सिस्टम को पूरा डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता। वो सिर्फ जो सिग्नल जाता है, जो बैक्टीरिया और फंगस वायरस जो कोई भी शरीर का अंदर में जाता है उससे एक सिग्नल पैदा होता है जिससे बॉडी में एंटीवायरस व एंटीबैक्टीरिया टाइप का सेल क्रिएट होता है। उससे बदौलती बॉडी को पावर मिलती है वायरस और वायरस के विरुद्ध में लड़ने को। बट HIV जैसे वायरस उस सिस्टम को, जो सिग्नलिंग सिस्टम होता है जिससे बॉडी में सिग्नल जाने के बाद ही जो एंटीवायरल टाइप का सेल क्रिएट होता है, तो HIV उस सिग्नल प्रोसेस को जम कर देता है। उससे बदौलत शरीर धीरे धीरे से इम्यूनिटी पावर कमती रहती है। एक टाइम के आकर वो इम्यूनिटी पूरा खत्म हो जाता है। दूसरे जो न्यूज आ रही है, तो यूएसए में कुछ डॉक्टरों ने एक ड्रग को डिजाइन किया। इस ड्रग से मदद से मिनिमम साइड इफेक्ट के अलावा जो माइग्रेन है उसके माइग्रेन को दर्द से छुटकारा मिलेगा। इस ड्रग को लेने से माइग्रेन का जो दर्द होता है वो नहीं होगा। वो माइग्रेन का जो बार से बार अटैक से बहुत लोगों की जो सर में जो पेन होता था, हेडेक होता था, वो माइग्रेन बहुत धीरे धीरे से चला जाता है, बहुत ही नहीं होता माइग्रेन अटैक। तो इसलिए स्पेशल एक ड्रग को, जिस ड्रग के बदौलत माइग्रेन सर नहीं होगा और माइग्रेन के जिस ड्रग से यूज करने से साइड इफेक्ट बहुत ही कम है। इस ड्रग स्पेशली डिजाइन किया गया जो लोगों का माइग्रेन है उन लोगों को माइग्रेन के इलाज के लिए। तीसरे जो न्यूज आ रही है, कुछ अमेरिकन साइंटिस्ट ने एक रिसर्च करके एक ड्रग बनाई जिस ड्रग के मदद से जो लोग सुन नहीं पाते हैं उनका कान का प्रॉब्लम ठीक किया जा सकता है। जो अभी जो फिलहाल में कंडीशन है यूएस में 17% लोगों में कान का वजह से सुन नहीं पाते हैं, उन लोगों को ट्रीटमेंट होने के लिए बहुत ही अच्छा है। और साइंटिस्ट लोगों ने इस ड्रग को बना है जिससे इस कान का कोई भी प्रॉब्लम जो लोग सुन रहे उन लोगों को लिए बहुत ही मदद मिलेगा। मेनली एक ड्रग, इस जो ड्रग है, ड्रग के मदद से जो कान का जो टिश्यू है डैमेज हो गया, ठीक नहीं है, डीप जो एयर का अंदर जो बहुत ही प्रॉब्लम है कुछ लोगों का, उन लोगों का प्रॉब्लम ठीक करेगा कोई भी नर्व सिस्टम को डैमेज ना करते हुए। ये बहुत ही अच्छे हैं। तो अभी तक जो रिसर्च हुआ है सिर्फ लैब में टेस्ट हुआ है एवं डेमोन्स्ट्रेट हुआ है। इसे अभी तक टेस्ट नहीं किया गया है कोई भी जीवित आदमी के ऊपर व जानवर के ऊपर। तो अभी तो इसके ऊपर रिसर्च जारी है। तो जो साइंटिस्ट का मानना है फ्यूचर में जाके ये बहुत ही अच्छा काम करेगा।